पमाइश इस तरीके से लेनी है कि जो एग्जैक्ट पॉइंट हो उससे हमने एग्जैक्ट हमारी जो पमाइश हो उससे हमने तकरीबन ½ इंच शीट कम लेके आनी है। शीट कम लाने के बाद अब हमें जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो भी आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों मैं मार्केट गया था, काफ़ी टाइम लगाने के बाद मैं एक शीट लेके आया हूँ और जो मैं चादर लेके आया हूँ इसकी जो गेज है वो बताता चलूँ वो 20 गेज की है। काफ़ी मोटी चादर लेके आया हूँ मैं ताकि ये लाइफ टाइम चले। उसके बाद हमने मार्किंग की है, जो बर्नर के